साथियों देखो, इन लोगों का नया नया घर बना था, लेकिन जब घर का मालिक घर को देखने के लिए आता है तो उसमें मंदिर ही नहीं था। यह देखने के बाद घर की महिला काफी ज्यादा उदास हो जाती है और अपने हाथों से ही कृष्ण भगवान और राधा का मंदिर बनाने में लग जाते हैं। इसके लिए यह महिलाएं सबसे पहले घर में से मूर्ति बनाने के सामान को निकाल लेते हैं और फिर मूर्ति बनाने में लग जाते हैं। इन लोगों ने बड़ी मेहनत से यह घर बनवाया था और इनका सपना था कि यही अपने घर में एक बहुत बड़ा मंदिर बनाएंगे और हर दिन उसकी पूजा करेंगे। लेकिन मिस्त्री के गलती से उनके घर में मंदिर नहीं बन पाता है। तो क्या है, कृष्ण और राधा की मूर्ति को बना पाएंगे? लेकिन वह देखने से पहले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। कमेंट में ये वाली इमोजी सेंड कर देना लास्ट में, तो ये महिला इतना अच्छा मूर्ति बना देती है।